हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम यू ऑल इन आवर थर्ड सेशन ऑफ आवर चैप्टर नंबर 15 दैट इज इम्प्रूवमेंट इन फूड रिसोर्सेज। स्टूडेंट्स, इन द फर्स्ट टू सेशंस वी डिस्कस्ड रिगार्डिंग द इम्प्रूवमेंट इन द एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन। क्रॉप प्रोडक्शन को कैसे हम इंक्रीज करें उसके बारे में हमने डिस्कस किया। नाउ इन दिस सेशन वी आर गोइंग टू स्टडी रिगार्डिंग एनिमल हस्बेंड्री दैट इज कैटल रियरिंग। ओके, सो लेट अस स्टार्ट विद आवर टॉपिक्स। Let us now first of all discuss what do you mean by animal husbandry. Animal husbandry is the scientific management of animal livestock, including their feeding, breeding and disease control. Animal husbandry क्या होता है? To manage the animal livestock. हम animals को पालते हैं, जिसमें हम लोग उसका क्या क्या देखते हैं? Their feeding, their breeding and their disease control. Okay? Animal farming also includes cattle, sheep, goat, poultry and fish farming. These all things are done in animal husbandry. So let us go for cattle farming first. Cattle farming में क्या क्या आ जाता है? Cow, goat, इन सब का milk के बारे में आ जाता है, milk and their meat. Okay? Cattle farming is done for mainly two purpose. They are for milk production and farm labor. Okay? एक तो milk production और दूसरा farm labor के लिए। तो milk production producing females are called milch animals and those who are used for farm labor they are called draught animals. जिनको दूध के लिए रखते हैं, दूध देने के लिए, उनको milch animals बोलते हैं, और जिनको farm में काम करने के लिए रखते हैं, खेत में, उनको हम बोलते हैं draught animals. Milk production depends on the duration of the lactation period. What do you mean by lactation period? The period of milk production after the birth of the calf. एक बार cow ने calf को birth दिया, काउ के यंग मन को क्या बोलते हैं? काफ। उसके बाद काउ स्टार्ट्स गिविंग मिल्क। तो काउ तब से लेके जब तक मिल्क दे सकती है ना, तब तक के पीरियड को हम क्या बोलते हैं? लैक्टेशन पीरियड। ओके, मिल्क प्रोडक्शन कैन बी इंक्रीज्ड बाय इंक्रीजिंग द लैक्टेशन पीरियड। ओके, अगर आपको मिल्क प्रोडक्शन चाहिए, ज़्यादा चाहिए, तो काउस के लैक्टेशन पीरियड को इंक्रीज करना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या किया है? फॉरेन ब्रीड्स लेके आए हम लोग, फॉरेन कंट्री से ऐसे ऐसे काउस लेके आए हैं, लाइक जर्सी एंड ब्राउन स्विस। They have long lactation period. Okay. Now, there are some local breeds also, like Red Sindhi and Sahiwal. They are very resistant to diseases. क्या बता रहा हूँ students में? हम लोगों ने foreign countries से जो लेके आए हैं, उनका अंदर lactation period बहुत ज़्यादा है. जैसे Jersey है, Brown Swiss है, ये लोग बहुत लंबे समय तक milk दे सकते हैं. और हमारे जो country के local breeds है, like Red Sindhi and Sahiwal, इनको they are very disease resistant, इनको जल्दी से बीमारियाँ नहीं होती है. तो if we do the cross breeding between these animals, foreign or local breeds के बाद बीच में, then we will get the new young one with more better qualities. उनके अंदर क्या होगा? ज़्यादा milk भी देंगे और disease resistant भी देंगे. So cross breeding is done between the foreign and the local breeds. Then comes cattle shelter. Cattle shelter means the place where cattle are kept. Okay, cattle shelter should be clean and well ventilated with sloping floors for easy cleaning. Cattle को जहाँ पर रखा जाता है ना, वो एकदम clean होना चाहिए, well ventilated. Ventilated मतलब air का आना जाना होना चाहिए. और इनके floors कैसे होने चाहिए? एकदम sloping थोड़ा होना चाहिए. Why? Because cattle जब urine करते हैं तो वो slope के through पूरा urine क्या हो जाए? निकल जाए. Okay? Then comes cattle feed. Feed means the food. The cattle feed should include roughage containing mainly fiber and concentrates containing proteins and other nutrients. Cattle's का जब food होता है उसमें mainly क्या होता है? Fibers होते हैं, and they also should be given protein and other nutrients also. So this is about regarding the cattle feed. Then comes now diseases. We all know students, जैसे human beings को disease होता है, ऐसे animals को भी होता है. Cattle diseases are caused by parasites, bacteria and virus. External parasites causes skin diseases. External parasites क्या cause करते हैं? Skin diseases. Like, but internal parasites जो होते हैं, they causes, internal parasites कैसे होते हैं? Like worms. They affect the stomach and intestine and flukes damage the liver. Okay, once again let us see students, the external parasites, जो बाहर के parasites होते हैं, they causes skin disease. And the internal parasites में क्या लिया हमने? Worms. Worms affect the stomach and intestine. And the fluids damage the liver. So, in order to protect the cattle from these diseases, vaccination is given to the cattle. Vaccination are given to protect from viral and bacterial diseases.
है ना, कैटल्स को भी वैक्सीन दिया जाता है, इंजेक्शंस दिए जाते हैं ताकि उनको डिजीजेस नहीं हो। ओके स्टूडेंट्स, नाउ कम्स पोल्ट्री फार्मिंग। पोल्ट्री फार्मिंग मीन्स टू ब्रीड हेंस एंड कॉक्स फॉर देयर मीट एंड एग। ओके, पोल्ट्री फार्मिंग इज डन फॉर एग प्रोडक्शन एंड चिकन मीट, एक तो एग्स के लिए और एक चिकन मीट के लिए। इम्प्रूव्ड पोल्ट्री ब्रीड्स, गुड ब्रीड्स ऑफ चिकन्स आर यूज आर डेवलप्ड टू प्रोड्यूस लेयर्स फॉर एग्स एंड ब्रॉयलर्स फॉर मीट। जिस हैन में से हमको एग मिलता है ना, जिनको एग्स के लिए रखा जाता है, जिनको एग्स के लिए पाला जाता है उनको हम लेयर्स बोलते हैं, उन ब्रीड्स को, और जिनको मीट के लिए पाला जाता है उनको हम बोलते हैं ब्रॉयलर्स। ओके, दोज हैंस विच आर ब्रीडेड फॉर देयर एग्स दे आर कॉल्ड लेयर्स, एंड दोज चिकन्स विच आर ब्रीडेड फॉर देयर मीट दे आर कॉल्ड ब्रॉयलर्स। चिकन क्रॉस ब्रीडिंग बिटवीन द इंडियन वेराइटीज़ लाइक असील एंड फॉरन वेराइटीज़ लाइक लेग हॉर्न इज डन टू डेवलप न्यू वेराइटीज़। आप डायग्राम में देख सकते हो हमारी इंडियन वेराइटी कौन सी है असील, एंड फॉरन वेराइटी कौन सी है लेग हॉर्न, एंड क्रॉस ब्रीडिंग इज डन बिटवीन देम। जब उनके बीच में क्रॉस ब्रीडिंग होता है देन द न्यू वेराइटी विल गिव मोर एग्स एंड मोर मीट। ओके, फॉर गुड प्रोडक्शन ऑफ पोल्ट्री बर्ड्स दे आर गिवन प्रॉपर न्यूट्रिशन। अब अगर आपको इनमें से ज़्यादा एग्स चाहिए, अच्छा मीट चाहिए, तो उनका न्यूट्रिशन भी अच्छा होना चाहिए। ओके, दे शुड बी गिवन प्रॉपर न्यूट्रिशन एंड केप्ट इन द हाइजीनिक कंडीशंस। उनका प्लेस एकदम हाइजीन होना चाहिए, क्लीन होना चाहिए, एंड टेम्परेचर भी शुड बी वेरी प्रॉपर एट देयर प्लेसेस। ब्रॉयलर चिकन्स शुड बी गिवन वेरी रिच विटामिन प्रोटीन एंड फैट रिच फूड फॉर द प्रॉपर ग्रोथ, बेटर ग्रोथ। ओके, पोल्ट्री फॉल्स मतलब वही चिकन्स आर अफेक्टेड बाई द डिजीजेस कॉज्ड बाई वायरस बैक्टीरिया फंगाई एंड पैरासाइट्स। इवन दिस हैंस एंड चिकन्स आर ऑल्सो अफेक्टेड बाई वेरियस डिजीजेस। दे आर प्रोटेक्टेड फ्रॉम डिजीजेस बाई प्रॉपर सैनिटेशन स्प्रेइंग डिसइनफेक्टेंट्स एंड वैक्सीनेशन। अगर उनको डिजीजेस से बचाना हो तो उनका प्लेस जहाँ पे उनको रखते हैं उनको प्रॉपरली सैनिटाइज करना चाहिए, वहाँ पे डिसइनफेक्टेंट को स्प्रे करने का कि इन्फेक्शंस नहीं हो उनको, और इवन इनको भी वैक्सीनेशन देना चाहिए, वैक्सीन्स देना चाहिए सो दैट दे डिजीजेस नहीं हो इनको। ओके स्टूडेंट्स, सो दिस इज रिगार्डिंग पोल्ट्री फार्मिंग। नाउ कम्स द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज फिश प्रोडक्शन। फिश प्रोडक्शन इज कॉल्ड पिसीकल्चर। व्हाट इज इट कॉल्ड? पिसीकल्चर। फिश इज अ सोर्स ऑफ एनिमल प्रोटीन इन आवर फूड, है ना। द पीपल हु ईट फूड फिश एज देयर डाइट दे गेट वेरी गुड प्रोटीन्स बिकॉज फिशेज आर रिच इन प्रोटीन्स। देर आर टू वेज ऑफ ऑब्टेनिंग फिश। दे आर फ्रॉम द नेचुरल सोर्सेज कॉल्ड कैप्चर फिशिंग एंड फ्रॉम फिश फार्मिंग कॉल्ड कल्चर फिशरी। अगर हम नेचुरल सोर्सेज यानी रिवर में से, सी में से, ओशन में से निकाल के आते हैं फिश तो उसको हम बोलते हैं कैप्चर फिशिंग। बट अगर हम लोग हमारे घरों में ही छोटे मोटे वाटर सोर्स बनाते हैं जिसमें से हम फिश फार्मिंग करते हैं, जहाँ पे हम लोग फिश को कल्चर करते हैं, दैट इज़ कॉल्ड कल्चर फिशरी। द वाटर सोर्सेज ऑफ फिशेस कैन बी सी वाटर दैट इज़ मरीन और फ्रेश वाटर लाइक रिवर पॉन्ड्स लेक्स। हर जगह से हमको फिशेस मिलते हैं। तो लेट अस सी मरीन फिशरी। द पॉपुलर मरीन फिश वेराइटीज़ आर, मरीन फिश मतलब सी वाटर फिश, नमक वाले पानी का फिश, है ना। तो इनके प्रॉपरली पॉपुलर फिशेस कौन कौन से? पॉम्फ्रेट को आम भाषा में पापलेट बोलते हैं, देन मैकरेल, टूना, सर्डाइंस एक्सेट्रा। दे आर कॉट बाय फिशिंग नेट्स फ्रॉम बोट्स, क्योंकि ये तो ओशियंस में से, सी में से पाए जाते हैं, तो जो फिशिंग के लिए बोट्स में जाते हैं बड़े बड़े नेट्स डाले जाते हैं, जालियाँ डाली जाती है जिसके अंदर फिशेस को पकड़ा जाता है, कैच किया जाता है। सम मरीन फिशेस आर फार्म्ड इन सी वाटर, दीज इंक्लूड प्रॉन्स, मुलेट्स, पर्ल्स, स्पॉट्स, म्यूसल्स, ऑयस्टर्स एक्सेट्रा। ऑयस्टर्स, यू नो स्टूडेंट्स, ऑयस्टर्स क्या होते हैं? ऑयस्टर्स ऐसे मरीन फिशेस होते हैं जिनके अंदर पर्ल्स होते हैं, उनको पर्ल्स के लिए उनको रियर किया जाता है ऑयस्टर्स को। ओके, नाउ कम्स इनलैंड फिशरीज। इनलैंड फिशरी मतलब जो हमारे आसपास जो फिशरी होती है रिवर्स में, या फिर हम लोग पॉन्ड बनाते हैं, लेक बनाते हैं। कल्चर फिशरीज डन इन फ्रेश वाटर एंड ब्रैकिश वाटर वेयर सी वाटर एंड फ्रेश वाटर मिक्स टुगेदर। कल्चर फिशरी या तो ओनली फ्रेश वाटर में किया जाता है, या तो फिर ब्रैकिश वाटर में किया जाता है। व्हाट इज़ ब्रैकिश वाटर? जिसमें सी वाटर और फिश फ्रेश वाटर दोनों मिक्स हो जाते हैं, दैट इज़ कॉल्ड ब्रैकिश वाटर। ओके, समटाइम फिश कल्चर इज डन इन कॉम्बिनेशन विथ पैडी क्रॉप इन द फील्ड। यस स्टूडेंट्स, ये बहुत सारे कंट्रीज़ में चालू हो गया, स्पेशली चाइना में, जहाँ पे पैडी प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होता है, राइस का प्रोडक्शन।
राइस के प्रोडक्शन के लिए आपको पता होना चाहिए कि सॉइल में ना वाटर इरिगेशन बहुत ज़्यादा करते हैं, घुटनों तक पानी होता है ना, सॉइल में एकदम पानी होना चाहिए, पूरा दलदल जैसा होना चाहिए। तो जब इतना पानी हम डाल ही रहे हैं पैडी के क्रॉप के लिए, तो उसके अंदर फिशेस भी ग्रो कर देते हैं, तो साथ साथ में फिशेस भी हो जाता है और पैडी क्रॉप भी ग्रो हो जाता है उतने पानी में। तो ये कितना कंपोजिट फिश कल्चर बोलते हैं इसको हम लोग। तो साथ साथ में फिशिंग भी हो गया और पैडी क्रॉप भी ग्रो हो गया, दोनों साथ में, तो डबल फायदा हो जाता है फार्मर्स को। दिस मेथड इज़ वेरी मच यूज्ड नाउडेज। द कॉमन इनलैंड फिशेस आर रोहू, कतला, मृगल, ग्रास क्रैप, देन सिल्वर कार्प, कॉमन कार्प एक्सेट्रा। दिस आर द कॉमन इनलैंड फिशेस, ओके, फ्रेश वाटर फिशेस। ओके स्टूडेंट्स, नाउ कम्स द लास्ट टॉपिक ऑफ आवर चैप्टर, दैट इज बी कीपिंग। बी कीपिंग इज ऑल्सो कॉल्ड एपिकल्चर। ओके, जैसे फिशिंग को हम क्या बोलते हैं, पिसी कल्चर, वैसे बी कीपिंग को बोलते हैं एपिकल्चर। वाई इज बी कीपिंग डन? बी कीपिंग इज डन टू ऑब्टेन हनी एंड वैक्स। हम लोग को बीज में से क्या मिलता है, हनी मिलता है और वैक्स मिलता है। हनी इज यूज एज वॉट? इट इज यूज एज अ बेस्ट सोर्स ऑफ एनर्जी एंड ऑल्सो हैज मेडिसिनल यूजेस। हनी का हम जानते ही हैं, हनी में से हमको एनर्जी भी मिलता है और वो मेडिसिन की तरह भी यूज़ होता है। कई बार कफ होता है तो हमको हनी दिया जाता है, अदरक के साथ हनी देते हैं। वैक्स, और वैक्स को कैसे यूज़ करते हैं? वैक्स इज़ यूज्ड इन मेडिसिनल मेडिसिन प्रिपरेशन एज वेल एज फॉर मेकिंग पॉलिशेस। किसी भी जगह को शाइन करना हो तो वहाँ पर वैक्स यूज़ करते हैं। द लोकल वेराइटीज ऑफ बीज यूज फॉर द हनी प्रोडक्शन आर द इंडियन बी, द रॉक बी एंड द लिटिल बी। ओके, लोकल वेराइटी कौन कौन से हैं? इंडियन बी, रॉक बी एंड लिटिल बी। एंड इटालियन वेराइटी, इटालियन वेराइटी ऑफ बी इज ऑल्सो बींग यूज फॉर द लार्ज प्रोडक्शन ऑफ हनी। ओके, मैं कुछ वेराइटीज़ के नाम भी बोलता हूँ। लोकल वेराइटीज़ ऑफ बीज यूज फॉर द कॉमन हनी प्रोडक्शन आर एपिस सेरेना इंडिका। अगर आप टेक्स्ट बुक रीड करोगे ना तो उसका साइंटिफिक नेम है एपिस सेरेना इंडिका, विच इज़ इंडियन बी। देन ए डॉर्सेटा, ए डॉर्सेटा मतलब रॉक बी, एंड एपिस सेरेना फ्लोरे, ए फ्लोरे, विच इज वॉट लिटिल बी। ओके, और जो इटालियन वेराइटी है, इटालियन वेराइटी का नाम है ए मेलिफेरा, एपिस सेरेना मेलिफेरा। ओके, एपिस मेलिफेरा, ए मेलिफेरा मतलब एपिस मेलिफेरा। ये सब जो मैं साइंटिफिक नेम बोल रहा हूँ, दैट इज गिवन इन योर टेक्स्ट बुक, है ना। दिस इटालियन वेराइटी इज यूज फॉर वॉट? फॉर द लार्ज स्केल प्रोडक्शन ऑफ हनी। द बीज कलेक्ट नेक्टर फ्रॉम द, बीज हनी कैसे बनाते हैं? दे कलेक्ट द स्वीट जूस फ्रॉम द फ्लावर्स, फ्लावर्स में से नेक्टर लेते हैं, नेक्टर मीन्स स्वीट जूस, एंड दे कन्वर्ट इट इन टू हनी इन द बी हाइव्स। ओके, बीज आर आर्टिफिशियली ग्रोन इन द एपियरीज। ओके, हम लोग तो कहीं कहीं देखते हैं कि बीज बहुत सारे एक जगह पे पेड़ के इधर या किसी घर के उधर छज्जे पे वो अपना बना देते हैं, फिर खुद ब खुद बनाते हैं और खुद ब खुद चले जाते हैं। लेकिन एक्चुअली देर आर सम पीपल हु डू दिस बिजनेस ऑल्सो, वो लोग बीज को आर्टिफिशियली ग्रो करते हैं एपियरीज में, एंड हनी इज एक्सट्रैक्टेड बाई मशीन कॉल्ड हनी एक्सट्रैक्टर्स। यू कैन सी इन द फिगर, हनी एक्सट्रैक्टर क्या करता है, उसमें से हनी एक्सट्रैक्ट कर देता है। ओके, सो इन दिस वे बी कीपिंग इज डन। सो बाई दिस वी हैव फिनिश्ड आवर चैप्टर स्टूडेंट्स। आई हैव एक्सप्लेन्ड ऑल द टॉपिक्स ऑफ दिस चैप्टर, बट देर आर सम टॉपिक्स विच हैव बीन रिड्यूस्ड फ्रॉम दिस चैप्टर, जो हम लोगों ने आपको ऑलरेडी शेयर कर दिया है पीडीएफ फाइल में। ओके, तो उसमें से देख के आप वो टॉपिक्स अगर नहीं प्रिपेयर करेंगे देन ऑल्सो इट्स ओके, बट आई हैव टॉट यू ऑल द टॉपिक्स। ओके स्टूडेंट्स, वी विल मीट इन द नेक्स्ट सेशन विद द न्यू चैप्टर। टिल देन थैंक यू।